ज़ैनब और तकी दोनों भाई बहन गर्मियों की छुट्टियां गुजारने अपनी नानी के घर गए। उनकी नानी के गांव के करीब ही एक जंगल था। दोनों जब रात को सो रहे थे तो उन्होंने महसूस किया कि बाहर कुछ आवाज़ें आ रही हैं। दोनों बाहर गए तो उन्होंने देखा कि एक दरख्त पर उल्लू बैठा था। बारहसिंघा और लूमड़ी बातें कर रहे थे और मुख्तलिफ जानवर एक दूसरे के साथ खेल रहे थे। सारे जानवर इन दोनों को देखने लगे। लूमड़ी ने दोनों को